नमस्कार, मैं डॉक्टर पुरोहित। अगर आपका कान कट गया है या कान का होल बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया या कान का शेप नीचे से खराब हो गया, उस समस्या से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं। कोई भी सोने का ऑर्नामेंट्स आप पहनते हैं तो वो बहुत ही भद्दा और ख़राब दिखता है। इस समस्या का समाधान मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। नो पेन नो मेडिसिन। आपको किसी तरह की कोई मेडिसिन नहीं खाना पड़ेगा। होम्योपैथी दवा से मैं कान को चिपकाता हूँ। 8 दिन के लिए एक बैंडेज लगाते हैं, 8 दिन बाद बैंडेज हटाते हैं और स्प्रे द्वारा सुन करके गन शॉट से एक नया होल करते हैं और सीधा आपका मनपसंद सोने का डाल देते हैं। धन्यवाद।